हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग। मैं आशा करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम आप लोग के लेकर आए हैं ए से लेके जेड तक का पूरा फोनिक्स साउंड। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला लेटर है ए। इसका अलग अलग 6 फोनिक साउंड होता है, जैसे ओ, आ, ओ, ए, और य। सबसे पहले आता है ओ, जैसे अलोन, अग्री, अबाउट, अब्यूज और अलाइक। उसके बाद आता है आ, जैसे स्टार्ट, मार्ट, कार्ट, शार्क और आफ्टर। उसके बाद आता है ओ, जैसे मॉल, कॉल, फॉल, टॉल और हॉल। उसके बाद आता है ए, जैसे नेम, फेम, केम, लेन और लेट। उसके बाद आता है ए, जैसे एंग्री, एम्पल, एप्पल, एनिमल और एनिमेट। उसके बाद आता है जो सबसे लास्ट है वह है ईयर, जैसे केयर, डेयर, शेयर, रेयर और हेयर। Please subscribe this channel.